नमस्ते। किसी भाई बहन को नज़ला रहता है या बार बार कोल्ड कफ होता है तो सिर्फ एक एक्यूप्रेशर का पॉइंट बता रहा हूँ, देखिएगा। दोनों फिंगर टिप पर गाय का घी अगर मिल जाए थोड़ा सा वो लगा लें या बादाम रोगन लगा लें और हल्का सा यूं मल करके आपस में, ये देखो ध्यान से, फर्स्ट उंगली यहाँ रख लें ऊपर ऐसे फोरहेड के पास, दूसरी यहाँ रख लें ऐसे और धीरे धीरे से ऐसे इसकी मालिश करें ऐसे। और मालिश करते करते धीरे धीरे से ये हो गया, फिर धीरे धीरे से इस तरह से ऐसे ऐसे ऊपर से नीचे ऐसे मालिश करें। मालिश करने के बाद फिर यूं धीरे धीरे से एक्यूप्रेशर से यूं दबाएं ऐसे, इस तरह से 4-5 दिन करके देखें कितना ज्यादा जो है 4-5 दिन के अंदर